Requesting your presence, a very warm welcome. He is here spearheading this lovely event. Star Connect Entertainment Private Limited presents Mass Parel Shri 2022. Thank you so much. Okay, calling up the next guest, who is again a champion in it, Johan. Requesting you all to please clap your hands for Mr. Deepak Chauhan. Ladies and gentlemen, also all my dear lovely bodybuilder fans out there. All the bodybuilder fans out there, those who are hearing me right now, we have one of the finest inspiration of fitness in the country right now. He is the first runner-up of Big Boss 13. Ladies and gentlemen, a model and an actor, ladies across the country. And also, if you guys would have seen his Instagram, I'm totally in awe with his Instagram. Ladies and gentlemen, please give it up for Mr. Aseem Riaz. Thank you so much, sir, for paying your presence in this Mass Parel Shri 2022 fourth edition. Now, it's time to welcome a man who has always inspired the youth among the country. Ladies and gentlemen, he is an Indian film and television actor, the winner of third season of Big Boss, and yes, he carries mass in himself wherever he goes. Ladies and gentlemen, please call upon stage Mr. Vindu Dara Singh. A big congratulations to the entire Mass Parel Shri 2022 fourth edition for having such lovely guests out there who are real role models in the country right now in terms of fitness, in terms of bodybuilding, in terms of how they inspire the youth and also all the people across the country. Please give it up for them. Come on, everyone. We thank you all for being here and extending your support towards the health and fitness industry. Also, ladies and gentlemen, we have another guest with us. And I would like to call on stage the president of Greater Bombay Bodybuilding Association, Mr. Ajay Khandwilkar. Ladies and gentlemen, please give it up for Mr. Ajay, sir. The president, Greater Bombay Bodybuilding Association, our fifth guest of this conference. Thank you so much, dear guest. For your precious time, you're here to, you know, entertain, you're here to support, you're here to shower your love for fitness as you guys have always done. Now it's time to show some love to Mass Parel Shri 2022. It is the fourth edition. From the last three editions already, it has gained a lot of support from the bodybuilders across the country. And this time, Mumbai and lots of places in Mumbai, the bodybuilders are ready. Some of them are here. Some of them will be seen on the 6th of March. I'm sure you guys are excited. I'm excited. The people, those who will be watching, are excited. Ladies and gentlemen, I would also like to bring it to your notice that we have an NGO that is Shant Bharat Surakshit Bharat, which is giving scholarship to three bodybuilders in Parel Shri 2022. In terms of free protein, a diet plan, and a consultation for 1 year. And that indeed is a great thing. So come on, everyone, give it up for NGO Shant Bharat Surakshit Bharat. Wow. Wonderful. So yes, Mass Parel Shri 2022 is open. We have our guest with us. So let's start with Deepak sir first. Deepak sir, I would like you to please speak ahead for the event today, Mass Parel Shri 2022. You have been associated with it since very long, and yeah, Star Connect Entertainment Private Limited is here to, you know, make people aware what this event is about all be. Parel Shri, teen seasons se hote aa raha hai. Hello. Hello. Parel Shri teen season Manish Shadulkar ji ne kiya hai. Abhi hum joint hands hue hai saath pe aur ise next level pe le jane ka humne bahut acche level pe try kiya hai shayad aur Aseem aur sir ka jo support mila hai hame kyunki mere hisab se jo icon hai main jab start hua hai to Dara Singh ji sir jo the aur unke jo son hai kyunki Manish sir Bajrangbali ko bahut mante hai to mere dimag mein ye tha ki sir ka agar support mil gaya to ek bahut bada aashirwad humko pehle hi mil jayega is pe to wo hisab se start hua hai and hum bahut jaldi se ek जैसे अभी ये सिर्फ मुंबई के लिए हम कर रहे हैं नवी मुंबई मुंबई एक इस लेवल पे लेके जा रहे हैं परेल श्री सिर्फ पहले परेल तक था तो दो साल की जो गैप हुआ है वो गैप की वजह से हमने प्लान किया ये साल की जब हम साथ में जुड़े तो पूरे मुंबई को ओपन करते हैं एंड अक्टूबर नवंबर में वी आर प्लानिंग कि ये पूरे इंडिया में लेके जाए हम और एक मास मिस्टर इंडिया बोल के हम लोग अनाउंस करने वाले बहुत जल्दी और वो भी एक इवेंट बहुत जल्दी सबके सामने आएगा
That's a big event. Thank you so much, Deepak sir. So he has already announced another event in front of everyone. 6th of March, you'll be witnessing Mass Parel Shree 2022. More events coming already on the way. Requesting Mr. Manish sir to please take over the mic and speak about the event. लास्ट जो परेल शी हुआ था वो 2018 था, उसके बाद कोविड आया और कोविड में काफ़ी लॉसेस हुआ, पूरा फिटनेस इंडस्ट्री, जिम्स बंद थे, तो ऑफकोर्स बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री को तो पूरा ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गई थी। उसके बाद मुझे दीपक सर मिले और इनका जर्नी में बता रहा हूँ कि ये 140 थे, 140 केजी थे, तो ऑलमोस्ट 6 मंथ में इन्होंने 45 केजी कम किया। तो उसके बाद उनको पता चला कि ये जो बॉडी बिल्डिंग गेम है इसमें कितना सैक्रिफाइस है, मीन्स जो अच्छा फूड है वो खा नहीं सकते, बॉयल फूड खाना है, लिमिटेड खाना है और एक्सपेंसिव गेम है, और इसमें ऐसे कोई रिच क्लास तो कोई बॉडी बिल्डिंग करता नहीं, जो मिडिल क्लास है वही ज़्यादा करके ये गेम में है। तो ये इन्होंने मुझे सजेशन दिया कि ये गेम को हम लोग प्रमोट करके अच्छा बड़े लेवल पर करते हैं, और ऑलमोस्ट हम लोग आ गए हैं। तो ये नेक्स्ट लेवल परेल शी है, मेरे को लगता है इंडिया की सबसे बेस्ट और सबसे बड़ी कंपटीशन है जिसमें इतने बड़े बड़े प्राइज है। फर्स्ट प्राइज हम लोग ने बुलेट रखा है, और मेन फिजिक का जो फर्स्ट आएगा उसको आईफोन 13 प्रो साहिल खान ने दिया हुआ है। काफ़ी सारे स्पॉन्सर्स है, बहुत बड़े बड़े प्राइजेस है। सो थैंक यू गाइज। So that was Manish sir for all of you, and the prizes which he announced, I guess every bodybuilder loves Bullet. So you know, it is their shine, it is their pride, and yeah, of course. And the second prize being iPhone 13, who won't like that? Give your best guys, participate in the 6 March 2022. I'm sure you're gonna represent country across international stages as well. But for now, it's Mass Parel Shree 2022 for all of you. Going forward, we have one of the finest youth icons in the country with us. Aseem sir, like you to please speak something for the event. Hello. All right. My name is Aseem Riaz, and firstly, thank you so much for having me here. It's a pleasure to be the part of this event. You know, I think COVID ki wajah se, you know, we suffered a lot, especially the fitness industry. You know, gyms band ho gaye, you know, and you know, bodybuilding is something you need consistency, you need a vision, you need a focus, but gym ke bagair, you know, it's nothing. So abhi I think Parel Shree has come up after 2 years, right? After 2 years this event is happening, and a lot of bodybuilders have come up, and they're going to do this. So I'm really happy to be the part of this event, and main thing I want to tell you guys that fitness industry needs attention. That's what I'm trying to say. It needs attention because और मैं उन सभी को मुबारकबाद देना चाहूँगा जो यहाँ पे मतलब जो अभी परसों हो रहा है शायद से सिक्स को हो रहा है कि दे पार्टिसिपेटिंग बिकॉज इट रिक्वायर्स अ करेज, इट रिक्वायर्स यू नो अ लॉट ऑफ विजन, कंसिस्टेंसी टू बी देयर। सो फॉर मी यू गाइज हैव ऑलरेडी वन, यू नो आई एम सेइंग, and I hope Parel Shree comes up with this thing next year and the very next year. So we need your support, we need everybody's support, you know what I'm saying? And you know, because fitness industry, you know, I want to light up ki humne covid mein we had this immunity booster. So immunity booster unko laga ki, you know, because what I'm trying to say is ki fitness, if you are fit, you don't need an immunity booster. You know what I'm trying to say? Because aapki mujhe bhi covid hua, but God knows that I didn't have that side effect that I had to be on antibiotics, I had to be at a lot of things. No, I was at a very normal side effect which was jo sabko ho raha tha, but not the way it should be. To main yehi bolunga ki agar aap if you have a job, if you are a doctor, engineer, if you are anything you're doing in your life, but you need to take out at least an hour, at least an hour in your for yourself, because because the problem in the youth what I'm facing is they're not able to believe in themselves ki they can do it. Before they want to do it, they think it's a task, they think ki iski body zyada hai to main ye nahi bana paunga. Don't do it, because you're not making body for him, you don't want 6-pack, 8-pack or anybody like him. You have to be fit for yourself. Fit for yourself, aapki andar, aapki, you know, the health I'm talking about. You know, if I have 6-pack and sir has 8-pack, I don't want 8-pack. I want a better 6-pack. I will ask him because it's his. You know what I'm trying to say? So believe in yourself and
think and think it will happen. Because firstly, I want everybody who's ever want to step into fitness, you need to relax. It's not one day thing. It's not 2 days. It's not 6 months. It's not 1 year. I've been training since 10 years. And it's the same thing. Before coming here, I was in my parking and there was a thing. I did pull-ups, to be very honest. I'm like, okay, I go to the gym in the morning sometimes. I'm like, okay, because I'm coming for the event, I want to be like, you know, pumped up. I was doing pull-ups. So it's, you have to find a reason. You have to find a reason. I was from Jammu to Mumbai. I drove in my car. But literally, I was doing push-ups on the way, on the highway. I have things in my, you know, in my trunk to, like I said, I find a reason. Find a reason for yourself to be fit. Find a reason to be healthy for yourself. Believe in yourself. That's the message. I want to give it to the youth. That's the message. I'm here to deliver. Believe in yourself and everything will fall in place. Thank you so much. Tagline is, I don't want to forget the tagline, guys. Tu ziddi hai? Tu ziddi hai, tu zinda. You know what I'm trying to say? Awesome, Riaz, I'm out. Superb, everyone. Come on, everyone. Please give it up for Aseem, sir. And बहुत ही शानदार अंदाज में इन्होंने आपको फिटनेस के बारे में बताया. You know, his journey has been amazing. We have seen him since quite long. He has been into fitness and the way he said, he keeps all his utensils or utilities in the truck so that he can do push-ups, pull-ups, wherever he wants to. And I guess that is important. We are here to spear up this Mass Parel Shri 2022, which is a competition. But yeah, it's not just a competition. It's a place, it's a platform given by Star Connect Entertainment Private Limited for all of you to prove yourself that you want this to be a part of your life. You want fitness to be a part of your life. And with that, I would like to give the mic to the man himself, who is one of the pioneers in the fitness industry. Ladies and gentlemen, please give it up for Vindu Dara Singh, sir. Come on, everyone. So the mic is yours. I want to tell you all this, that the greatest instrument you'll ever own in your life is not some fancy car, some fancy house, anything. It's your body. The body is sabse zyada zaruri cheez hai hamari body. Aapko sabko samajhna padega ki ye log jo mehnat karte hain, hats off to them. It's not easy. हम सब ने भी की है लेकिन इनके जैसे कंसिस्टेंटली की होती तो अभी भी बल्जिंग बॉडी होती. तो द पॉइंट इज के परेल श्री 2022 तो ठीक है पर मुझे लगता है अगले साल ये पूरा इंडिया श्री श्रीमती होने वाला है. तो परेल से निकल के हम लोग जा रहे हैं फुल इंडिया आई एम श्योर. बट हैट्स ऑफ टू यू ऑल. मुझे लगता है कि जितना भी हम बॉडी बिल्डिंग को इनकरेज करें वो कम है. सबको अपनी बॉडी को, या आसिम तो एक घंटा बोल रहा था, मैं कहता हूँ आप लोग आधा पौना घंटा भी दे दें अपनी बॉडी को रोज. इट शुड बी लाइक आप पूजा करते हैं, आप दुआ करते हैं, वैसे ही आप बॉडी को भी इतना टाइम देते हैं, बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. एंड आई थिंक आई एम वेरी हैप्पी टू बी, आई एम सो हैप्पी टू सी सो मेनी स्पॉन्सर्स, बिकॉज दैट्स व्हाट यू नीड फॉर दिस काइंड ऑफ इवेंट. यू नीड टू ओपन योर हार्ट्स, यू नीड टू put in that money so that these kind of events take more, keep happening more and more often. Bahut sare hamare trainers hain India ke, jab hum gym mein jate hain to dekhte hain bahut sare trainers hain and wo log sab kitni mehnat karke body banate hain. Absolutely. Wo sab 2 saal bahut takleef mein unne guzare hain. Wo bahar bhi nahi ja pa rahe the kafi jab tak ye lockdown chalte the. So you have to understand ke unki, and पता ही नहीं कितने मिलियंस लोग हैं इंडिया के अंदर जो बॉडी बिल्डिंग के साथ कनेक्टेड हैं, जिम्स के साथ कनेक्टेड हैं. Absolutely. तो वी नीड टू सपोर्ट देम. आई एम ऑल इन. जब भी मेरी जरूरत होगी, जहां भी मेरी जरूरत होगी, मैं वहां जरूर हाजिर होऊंगा. और आप सबको बहुत बहुत प्यार. रॉकेट परेल श्री, पूरा इंडिया श्री. डन. क्या बात है. और इस भारी आवाज के साथ बहुत ही भारी शुरुआत हो चुकी है. लेडीज एंड जेंटलमैन, एक बार जोरदार ताली हो जाए बिंदु सर के लिए. कम ऑन. थैंक यू सर फॉर ऑल द वर्ड्स. मेरे पास कुछ सवाल है खासकर दीपक सर को लेकर. दीपक सर, यू हैव बीन एसोसिएटेड विद दिस एडिशन सिंस सो मेनी 2022. आई वांट टू नो द थॉट प्रोसेस बिहाइंड दिस इवेंट. बेसिकली कब आपके जहन में ये बात आई, आप जिम में थे, आप पुलअप्स कर रहे थे, पुशअप्स कर रहे थे, आपने देखा बहुत सारे मेरे आसपास जो दोस्त हैं वो भी बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं, चलो यार इसे नेक्स्ट लेवल पे ले जाया जाए, बिकॉज इट इज ऑलरेडी अ प्रोफेशनल स्पोर्ट. एंड आई एम श्योर दीपक सर वॉन्ट्स टू से समथिंग ऑन दैट. या नहीं, मैं इससे अभी जुड़ा हुआ हूँ. मैं मनीष जी को जानता हूँ कुछ 1.5 साल हो गए, अभी 1.5 साल या 2 साल के आसपास होने आया अभी. सो जब ट्रेनिंग के साथ स्टार्ट किया मैं, तब देखा कि काफ़ी लोग, जितने भी ट्रेनर्स थे, जैसे अभी सर ने कहा कि जितने भी जिम ट्रेनर्स है वो आके पूछते, सर ये परेल श्री कब हो रहा है, सर ये परेल श्री कब होने वाला है.
तो मैं ट्रेनिंग के बीच में इनको पूछा था ये क्या है, कौन सा इवेंट है, तो बोले नहीं मैं एक बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन 3 साल से कर रहा था, अब ये 2 साल का गैप आ गया कोविड में, लोग तैयारी कर रहे हैं, कुछ एक नेशनल इवेंट कोई होने वाला था फिर वो कैंसिल हो गया, तो स्पॉन्सर्स भी नहीं है, राइट right. तो मेरे को एक पे बैक टाइम मेरे को फील हुआ है कि कुछ मैं करूं मनीष सर के लिए, क्योंकि मैं कहीं भी जाता था तो लोग मुझे पहले बोलते थे 140 kg इतना मोटा है, स्पोर्ट्स के स्पोर्ट्स इंडस्ट्री में होके कैसे तुम क्रिकेट विकेट के इवेंट्स में है, सो मुझे अंदर से फील होता था ये सब मनीष की वजह से, तो किस तरीके से मैं इसको पे बैक करूँ अपने एंड से, राइट सो मुझे एक फील आया कि नहीं यार ये इवेंट के लिए लोग जितने ट्रेनर्स है बाकी जो खुद सर है मेरे लिए तो मतलब मेरे गुरु है, सो अगर ये एक चीज़ सोच रहे तो क्यों ना मैं इसी इंडस्ट्री से हूँ, इवेंट इंडस्ट्री से, मैं क्रिकेट टीम भी ओन करता हूँ, आई एम ऑल्सो एसोसिएट विद G20 कैनेडा रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज, तो मैं सर ये क्रिकेट के जो जितने भी इवेंट्स है जो हमारे कंपनी से ही होते हैं, सो व्हाई नॉट कि मैं परिल श्री को एक बड़ा ब्रांड बना दूं, एब्सोल्युटली, एंड वो एक थॉट प्रोसेस मेरे माइंड में था, फिर मैंने मनीष जी को बोला अभी आप ये चिंता छोड़ दो, अभी ये मेरी चिंता है, आप मेरे पे ध्यान दो मुझे नेक्स्ट ईयर में भी उतर सकूं, बस मैं घर पे उतरूंगा, स्टेज पे तो नहीं आऊंगा, right. लेकिन इतना पक्का है कि हम लोग मास, जैसे मैंने एक नाम सोचा मनीष अडविलकर सुपर स्क्वाड, Wow. ये मनीष अडविलकर सुपर स्क्वाड पूरे इंडिया में हम फैलाएंगे, ये मतलब एक मिस्टर इंडिया मास मतलब हम बनाएंगे, कंफर्म है, और नेक्स्ट ईयर मतलब ये पक्का थॉट मेरे दिमाग में आ गया है कि हम लोग अक्टूबर नवंबर में ये इस इवेंट को करेंगे और बिंदु सर हमारे साथ रहेंगे अनाउंस कर दिया है सर ने मनीष अडविलकर सुपर स्क्वाड एंड व्हाट अमेजिंग नेम इट हैज बीन गिवन अजीम सर सोच रहे मुझे क्यों भूल गया यार दीपक और क्या जर्नी रही है दीपक सर की 6 months ही सेट 45 kgs राइट 40 to 45 kgs यहाँ साल भर लग जाते हैं हमें 4 kilo कम करने के लिए इन्होंने 45 कर दिए अच्छा one and a half years सो बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हिम एज वेल दैट इज व्हाई ही सिटिंग हियर एंड सर ने कहा कि मैं खुद नहीं उतरूंगा तो उसका रीज़न ये भी है कि प्लेटफॉर्म देने वाले भी कुछ लोग होते हैं एंड आई गेस उन्होंने प्लेटफॉर्म दिया है मनीष सर के साथ मिलकर मास परेल श्री 2022 जितने बॉडी बिल्डर्स हैं अक्रॉस इंडिया उनके लिए अभी फिलहाल मुंबई के लिए इंडिया भी जाएगा इंटरनेशनल भी जाएगा वक्त दूर नहीं है दोस्तों जज्बा बनाए रखिए हमारे साथ बने रहिए और हमारे बीच एक और गेस्ट है लेडीज एंड जेंटलमैन अजय सर हु इज़ द प्रेसिडेंट ऑफ ग्रेटर बॉम्बे बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन सर आई वुड लाइक यू टू प्लीज स्पीक समथिंग फॉर द इवेंट सबको मेरा नमस्कार मराठी में चलेगा जय महाराष्ट्र सबका इंग्लिश और हिंदी सुन लिया तो बोला मराठी कोई बात करना जरूरी है बाहर हम लोग से कोई पूछेंगे तो बोलेंगे कुछ बात नहीं किया सबसे पहले मला सगळ्यात पहिले अभिनंदन करायचं आहे मनीषचं ते एवढ्यासाठी करायचं आहे मनीष बरोबर त्याच्या संपूर्ण टीमचंही करायचं आहे कारण आज ह्या 1.5-2 वर्षांमध्ये ह्या सगळ्यांनी उदाहरणं दिली की काय परिस्थिती होती मनीष सरांनी आणखी एक इंटरेस्ट घेतला आणि मोर्चाही काढला जेलपर्यंत गेले कोर्टापर्यंत गेले पण आम्हाला कसाही न्याय मिळाला पाहिजे हा सगळ्यात पहिला प्रयत्न मनीष सर आमचे प्रभाकर कदम एक चांगल्या टीमने हा प्रयत्न केला आणि आज असं दिसतंय की ही इंडस्ट्री पुन्हा फॉर्ममध्ये यायला लागली आणि आज चांगले दिवस दिसायला लागले याचं कारण मनीष सारखे लोक आपल्याकडे आहेत आणि आज इथेसुद्धा जे बॉडी बिल्डर सब लोगने बोलाय इथेसुद्धा जे बॉडी बिल्डर्स आलेत हे सगळे पहिल्यापासून सर्वसाधारण कुटुंबातलीच माणसं मनीष ही आमचा त्यातलाच मनीषला त्याच्या आईने त्याच्या फॅमिलीने सपोर्ट दिला ही मुलं पुढे आली आज आम्ही जी काही संघटना चालवतो ही संघटना या संघटनेला इंडियन स्पोर्ट्स अथॉरिटीची परमिशन आहे त्यामुळे आमच्याकडे असलेल्या सगळ्या मुलांना गव्हर्नमेंटच्या जेवढ्या सर्व्हिस आहेत प्रत्येक वर्षी 2-3 मुलांना ह्या सर्व्हिस मिळतात इथे आलेली मुलंसुद्धा आता आहेत त्यांना मुद्दाम तुम्ही आता बघा त्यांची कंडिशन कशी आहे गेली 1.5 वर्ष वर्कआउट बंद असतानासुद्धा त्या मुलांनी रात्रंदिवस मेहनत केली आहे कारण बॉडी मेंटेन करणं जसं त्यांनी आता सांगितलं असिमनी की त्याचं ज्याला वेळ आहे ना तो थांबणार नाही आमचं नशीब हा कोरोना गेला आणि आता सुरुवात झालेली आहे पण आज आलेल्या मुलांचेही कपडे काढा त्यांची बॉडी बघा उद्या आम्ही मुंबईमध्ये ही स्पर्धा घेतो आहे मनीषनेही 3 वर्षापूर्वीपासून जी काही सुरुवात केली त्याला आम्ही सगळ्या स्पर्धा घेतो पण आम्हाला दीपक सरांसारखी लोकं मिळाली नव्हती या फील्डला लोकं क्रिकेटच्या मागे सगळ्यात जास्त पैसा घालवतात आपल्या देशामध्ये पण ही जी मेहनत आहे आता जसं बिंदू सरांनी सांगितलं आपल्याला कधीही आपलं शरीर आपली बॉडी सांगत नाही माझ्यासाठी काहीतरी कर म्हणून आपण फॅमिलीसाठी
आपल्या कुटुंबासाठी सगळ्यांसाठी करतो 12 तास 18 तास तुम्ही सुद्धा सगळे बाहेर फिरत असता पण अर्धा तास स्वतःसाठी आपण देत नाही तो द्यायला पाहिजे सगळ्यांना बॉडी बिल्डर नाही व्हायचं पण लॉंग लाईफ जगलं तर पाहिजे त्याच्यासाठी ते करा काहीतरी कारण तुमच्या सगळ्यांकडे बघितलं असं वाटतं खाऊन पिऊन मस्त आहेत बसलो तर आपल्याला उठायला होणार नाही अशी परिस्थिती आहे आता मुंबई पोलीसमध्ये सुद्धा आमची जी मुलं गेले आहेत तुम्ही काही बॉडी बिल्डर्सचे फोटो येतात नेटवर बघत असाल त्यांना बघितल्यानंतर किती मोठा आरोपी असो ती मारायच्या आधी त्याला लघवी झालीच पाहिजे सॉरी पण तो तिथे ढिला पडला पाहिजे माणसाची पर्सेंटेज अशी पाहिजे की कुठेही गेल्यावर तो शोभला पाहिजे आणि इंडियाने आज एवढी प्रगती केली आहे आम्हाला ज्या मुलांसारखा सगळ्यांचा सपोर्ट असल्यामुळे एशिया आणि वर्ल्डमध्ये पूर्वी इतर कंट्रीज पुढे यायच्या आता या महाराष्ट्रातनं मुलं पूर्ण इंडियातल्या मुलांना बाद करून एशिया आणि आपल्या एशिया आणि ऑलिम्पिकमध्ये आपला फर्स्ट नंबर गोल्ड घ्यायला लागले हे कशामुळे आज आम्हाला असे काही सपोर्टर लोक मिळायला लागले आणि आज असं पाहायला गेलं तर क्रिकेटच्या मागोमाग सगळ्यात जास्त लोक जमतात ती बॉडी बिल्डिंगची स्पर्धा बघायला आज आम्ही मुलींमध्ये सुद्धा फिजिक्स आणि ह्या स्पर्धा ठेवल्या चांगल्या चांगल्या मुली आता यायला लागल्या मेन फिजिक्समध्ये सगळ्यात जास्त मुलं यायला लागली कारण त्यांना ॲड आणि पिक्चरमधनं कामं मिळायला लागली याच्याने सगळं एकच दिसतं की तुमचं फिटनेस दिसलं की तुम्हाला सगळं काही मिळतं आपल्या पॅकेटमध्ये किती पैशात त्याच्यापेक्षा तुम्ही उभे राहिल्यावर तुमची पर्सेंटी पडते ना त्यात तो लाखो रुपये कमवून जातो त्यामुळे आपण सगळ्यांनी या शरीर यष्टीकडे लक्ष द्या आणि उद्या परवाच्या होणाऱ्या स्पर्धेला सगळ्यांनी पोहोचा त्याची मजा घ्या आणि मनीषला आमचा सगळ्यांचा आशीर्वाद आहे आम्ही त्याच्याबरोबर आहोत त्यांनी कितीही पुढे जावं आम्ही त्याच्याबरोबर खांदा खांदाला उभे राहू आणि हा कार्यक्रम आम्ही कायम चालू ठेवू अबाधित ठेवू एवढं बोलून आपली रजा घेतो जय हिंद जय महाराष्ट्र बहुत बहुत शुक्रिया अजय सर तहे दिल से मैं इनका धन्यवाद कहना चाहूंगा सर ने यहाँ पर सबसे पहले भाषा का प्रयोग करते हुए सर ने पूछा कि द थिंग इज आई नेवर ट्राइड फिटनेस बेसिकली आई हैव होस्टेड मैराथन्स आई हैव होस्टेड स्पोर्ट्स इवेंट बट ऐसा हो जाता है ना कि मैं सिर्फ होस्ट करते रह जाता हूँ खुद कुछ नहीं कर पाता क्योंकि मैं सिर्फ देखते रह जाता हूँ तो मैंने आपको भी कंटिन्यूसली देखा है काफ़ी सालों से सो हैज़ इट बिन एवर एनी इंसिडेंट इन योर लाइफ आपकी जर्नी काफ़ी इंस्पायरिंग रही है कभी ऐसा इंसिडेंट आया हो कि बॉडी की वजह से फिटनेस की वजह से आपको कुछ फेस करना पड़ा हो लाइक एनीथिंग रिगार्डिंग अगर मैंने कुछ बॉडी की वजह से फेस किया है वो अच्छा ही किया है एंड हूसोएवर आई एम टुडे आई थिंक इट्स मी बीइंग फिट मुझे हर चीज़ मेरी बॉडी ने दी है बॉडी यू नो टू बी फिट एंड आप जैसे बोल रहे हो कि अगर आप देखते हो तो फर्स्ट देखने से पहले आप अपने आप को देखो देन यू डू इट एंड देन यू सी इट मैं वही बोल रहा हूँ कि किस कुछ भी काम करने से पहले आप किसी की हेल्थ पूछने से पहले अपना देखो कि आप क्या कर रहे हो यू नो किसी को बोलने से अच्छा कि तू क्या हो रहा है कि आज की डेट में लोगों के साथ इतना घुल मिल गए हैं मतलब पांच पांच दोस्त साथ में बैठ के सिर्फ बोल रहे हैं कि यार तू अच्छा नहीं लग रहा है इन द सेंस कि इवन द गाय इज़ फिट यू विल मेक हिम फील कि हाँ भाई तेरी बॉडी अब कल ज़्यादा शेप में थी आज नहीं है बट वो जो खुद इंसान है वो जिम जाता ही नहीं है बट ही हैज़ ऑल द राइट टू टेल हिम मेक हिम फील कि भाई तू ज़्यादा शेप में नहीं लग रहा है सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज आप किसी पे एक उंगली उठाने से पहले आपकी तीन उंगलियां आपके ऊपर हैं कि आप पहले खुद का काम करो यू नो खुद का काम करो एंड लाइक आई सेड कि बॉडी बिल्डिंग इज नॉट ईजी गाइज यू नो स्टार्टिंग फ्रॉम इट टेक्स अ लॉट ऑफ करेज इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम यू नो आपकी लाइफ में भाई कुछ भी चल रहा होगा बट यू कैन नॉट deny that you have to eat this meal aapko ye khana is time khana hai aapko is time gym jana hai aapko do bar workout karna hai you know aur plus aapki family issues hain aur sabki life mein issues hain ye nahi ki bhai jo bodybuilder hai sabse zyada shape mein hai you can take anybody's name but har kisi ki life mein issues hain but I think this when you enter the gym main sab kuch bhool jata hu so what I'm trying to tell you is also before you start your day अगर आप उसके एक घंटा पहले जिम में या अपने घर में यू नो लॉकडाउन में हम आई थिंक जब जिम नहीं थे तो यू प्रॉब्ली वर डूइंग एट योर प्लेस मेरे घर में सीढ़ियां थी तो मैं 10 बार ऊपर नीचे कर रहा था लाइक आई सेड कि आई वाज फाइंडिंग अ रीजन करेक्ट यू नीड टू फाइंड अ रीजन फॉर योर सेल्फ नॉट कि आप अच्छे दिख रहे हो नहीं दिख रहे हो डजंट मैटर ब्रो आई एम टेलिंग यू टू बी हेल्दी फ्रॉम माइंड एज वेल यू हेल्दी इनसाइड बट आपका मेंटल हेल्थ बिकॉज द इंडस्ट्री आई एम इन देयर इज अ लॉट ऑफ पीपल इन अ रेस You know, Absolutely. in a race ki, I am looking good, I am better, he is doing this. Main ek to logon ke saath bahut uthna baithna bahut kam rakhta hun, you know, because I know I believe in myself. I know I am the best. That's it. Mujhe koi aake bole tu kam zyada hai, I don't give somebody a reason to come and tell me ki Asim, you're doing less or more. No, I have given nobody that right. I give myself my right. Asim, okay, you don't want to work out? It's okay. But I know
मुझे पता है कि मैं ये चीज कर रहा हूं, तो कंसिस्टेंसी किसी भी चीज में, इवन आप लोग इस फील्ड में जर्नलिस्ट बने, बट आपने पिछले 10 साल 5 साल दिए, मैंने अपनी इंडस्ट्री में 10 साल दिए, फिर जाके कुछ हुआ, तो हर चीज टाइम लेती है, डॉक्टर, इंजीनियर, एनीबॉडी, सो इट्स द कंसिस्टेंसी, बट उसके पहले एक बिलीफ आता है, एक सेल्फ रिस्पेक्ट आती है, एक आता है कि हाँ मुझे अच्छा दिखना है, आई कैन, इफ आई वोंट लुक गुड इफ आई हैव 20 kgs मोर राइट नाउ, राइट, राइट, एग्जैक्टली राइट, बट आई लुक गुड, ये मेरा एक टास्क है रोज का, बट मुझे ये पसंद नहीं है, बट आई लव टू डू इट, you know what I mean? Absolutely. और इस दुनिया में आज जो हो रहा है, what is the best thing you can do is work on yourself, because everybody is trying to put you down. You know, अभी चार दोस्त, मैं बोलो ना, even it's my friends or my cousins, आसिम ये वाली ad अच्छी थी, वो ज़्यादा अच्छी थी. I'm like, try to understand. तेरी body उस वाली picture में अच्छी थी, इसमें कम है. तो वो लोगों को मैंने right ही नहीं दिया है. They see me like this. So, वही मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि सराउंड योर सेल्फ जो आपको मोटिवेट करें, सराउंड योर सेल्फ, आप उन लोगों से मिलो जो आपको देख के आपकी उनकी आंखों में स्पार्क आए कि हाँ भाई ये मेरा दोस्त है, right. इसके लिए मैं अच्छा करूँ. उनसे मत मिलो कि बिकॉज यू आर अलोन. ब्रो, इस दुनिया में अब अकेले आए हो, एट द एंड इट्स माँ बाप, माँ बाप के लिए जो कर सकते हो करो, दैट्स इट. डोंट प्रूव इट योर फ्रेंड्स, रिलेशन, कजन, ब्रदर, फॉरगेट इट, इट्स द पेरेंट्स. You know, why I'm doing everyday hard work is I want to look back ki haan bhai, you know, ki mere maa-baap ke liye main kuch karke jaun. Right. You know, wo mujhe bol bhi nahi rahe hain. But that self-respect, that belief. Toh fitness, mujhe lagta hai ki fitness ka positive effect ye hai ki I am so focused in my life. Absolutely. तो वही मेरा एक यहाँ पे आने का एक मेन रीजन है कि फिटनेस का ये मतलब नहीं है, जिम जाने का ये मतलब नहीं है आपको स्टेज पे ही उतरना है. इसका मतलब ये नहीं है गाइस, इट्स अबाउट बीइंग फिट मेंटली. यू नो व्हाई एवरीबॉडी यू गो अब्रॉड, कि कुछ सब भाग रहे हैं, यू डोंट नो देम, कोई फेमस नहीं है वहां पे ब्रो, जस्ट बिकॉज यू फॉरेनर्स. हाँ भाई, इट डजंट वर्क लाइक दैट, राइट. एवरीबॉडी इज रनिंग बिकॉज फॉर देयर मेंटल हेल्थ. So I want to give a message to everybody, even who are sitting right now here, ki start with step one, running, easy, relax, you know, everything is possible. Agar mere saath, you know, my life changed, matlab maine iska dream kiya tha, you need to dream big. Absolutely. And believe, that's it, everything is going to happen, bro, you know, thank you. Thank you, thank you, thank you so much, Aseem sir, and the way he conveyed all the messages to everyone out here, I'm sure you guys have learned a lot on to be, how to believe in yourself, and the most important part. After this, everybody goes out for a run. Go home running. Right. Walk, please. You know. Absolutely. Thank you. Thank you so much, Aseem sir. So I have few questions for Vindu sir as well. Sir, you are one of the inspirations for the youth, and also we have known you from the legendary Dara Singh sir as well. And I would like to ask you, ki sir, aapko inspiration kahan se mila? I am sure Dara Singh sir was one, but other than that, aapko aisa laga ki yaar mere mein pressure hai, ki my dad is someone who is a legend. What they remember. So this is it. Aapko samjhna padega ki mere father, jab hum paida hue hain, tab se unki body dekh rahe hain. And he was so strong and so huge. To jaise hum golf ki shooting kar rahe the, saath mein the bhai. सलमान भाई की जो बॉडी इनने बनाई थी, वो वैसी बॉडी हमने कभी नहीं देखी. तो दिस इज व्हाट हैपेंस व्हेन यू गेट राइट गाइडेंस. तो हमारे फादर को हम बोलते, मैं बहुत पतला बच्चा था, ये भी बहुत पतले थे. अच्छा. मैं बचपन में बहुत पतला था, तो लोग जब मैं जाके किसी को बोलता मैं दारा सिंह का बेटा, तो लोग हंसते थे, झूठ बोल रहा है सारे. तो आई वॉज वेरी एम्बेरस्ड. आई वुड कम एंड टेल माई फादर के यार आपका बच्चा पैदा होकर मेरी बैड लक है, यानी नहीं होना चाहिए था, क्योंकि लोग मानते ही नहीं. तो दे सेड नहीं नहीं बिंदु, 8th स्टैंडर्ड तक वेट कर ले. और 8th स्टैंडर्ड की छुट्टियां जैसे ही 7th खत्म की, हाँ. तो मैं गया, मैंने कहा अब बताओ, तो बोला आ जा, डंड मार, आज 10, कल 12, परसों 15, 250 मारने छुट्टियों तक, एंड तक, और बैठक मार, 250 मारने, और पुल अप कर, ये स्टार्ट है बेस. माय गॉड, ये तूने जब कर दिया, उसके बाद तू जिम जाना, जिंदगी भर वो बॉडी रहेगी. एंड एक्चुअली आज तक वो बॉडी, जब मैं जिम जाता हूँ 2000 दिन, हाँ. वापस ठीक हो जाती है. जब हनुमान जी का कुछ काम करना, वापस ठीक हो जाती है. तो दिस इज हाउ इट इज, कि आप लोग अपने बच्चों को जैसे वो उनकी हाइट पूरी हो जाए, तो प्लीज स्टार्ट देम ऑफ फ्री हैंड एक्सरसाइज, और फिर जिम जाओ, और फिर ऐसे महारथियों के पास जाओ, जो भी है, पर अपनी बॉडी का ख्याल रखो. तो डैड की बॉडी देख के हम लोग की बॉडी भी उसी लिए बनी है. आज 57 हो गए हैं, लेकिन अभी भी लगता है कि साला हम तो 20 साल के. दिस इज हाउ इट इज. जिसकी हेल्थ फिट होगी
वो कभी भी अपने आप को बुड्ढा नहीं समझेगा। नेवर गेट्स ओल्ड। अरे यार तू तो 57 हो गया। अरे 57 क्या, मैं तो माय हार्ट इज 18 टिल आई डाई। ये सुपर्ब सुपर्ब, कम ऑन एवरीवन, गिव इट अप फॉर विंदु सर। लवली डोज ऑफ इंस्पिरेशन फॉर ऑल ऑफ यू। एंड आई गेस काफी सवाल जवाब हमारे पास और भी हैं, बट आई वुड लाइक टू आस्क ऑल द पीपल दोज आर प्रेजेंट हियर, यू मे गो अहेड विद योर क्वेश्चंस फॉर मास परेल श्री 2022। फोर्थ एडिशन इज ओपन एंड द क्वेश्चंस आर ओपन। सो देयर आर सो मेनी किड्स, यंग एज की बात करो 18 से जो जिम जाते हैं वो लोग, they take protein. So what do you want to say and what do you want to suggest to the young people who start taking protein as a first level? Sir, yeah. The question is for? The question is for Asim, sir. Asim, sir. Sir, what was the question? Please repeat it, please. Thank you. Sir, my question is, nowadays the young people who start gymming at the first level, yes, when we talk about root level, so they start taking protein at the first stage. Okay. So what do you want to say to those people who start taking protein at the first level? Okay, protein is something, is necessity of the part of bodybuilding. But what kind of protein you're taking? I'm the guy who takes a lot of eggs, a lot of chicken, you know. Depends, agar insan veg hai, non-veg hai, there's a lot of things. I don't tell you don't take protein supplements, because at the end it's your choice. Take it a right supplement. That's my main concern. Take protein. After 18, you can take all the protein supplements. ठीक है, but now the thing is, it's the protein. कौन सा protein ले रहे हो आप? So protein लेने में कोई harm नहीं है bro. It's the right amount. To ask people like, you know, कि आप पूछें कि भाई कितना protein चाहिए. Education इसमें बहुत important है. You know what I mean? If your body is 70 kg, you need like 140, 30 grams of protein, right sir? So, आपको पूछना पड़ेगा. मैं आज तक पूछ रहा हूँ. अभी मैं सर से मिला, मैंने कहा सर आप वली में ट्रेन करते हो, मेरे को भी आके ट्रेन करना है. You have to ask. इसमें आप छोटे नहीं पड़ोगे कि यार मैंने इससे पूछ लिया. मैं आज तक कोई जिम में मेरे से कोई अच्छी एक्सरसाइज करता है, बोलता हूँ I like the way you doing this. Can you guide me? जब आप इंसान पूछेगा तो भाई आपको तीसरा हाथ आएगा, हाँ भाई तू आगे बढ़, ऐसे कुछ नहीं होगा. सो आंसर टू योर क्वेश्चन इज, इट्स नो हार्म टेकिंग प्रोटीन. हाँ, आफ्टर 18, लाइक आई सेड, आफ्टर 18 यू टेक इट, बट टेक इट विच प्रोटीन ब्रांड रियली रियली इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल जस्ट सेलिंग प्रोटीन बिकॉज दे आर डूइंग बिजनेस. आई डोंट वॉन्ट देम अर्निंग मनी ऑन समबडीज हेल्थ, बिकॉज यहाँ हेल्थ, लाइक आई सेड कि हेल्थ बहुत ज़रूरी एक चीज़ है. तो हमारा मेन कंसर्न यहाँ हेल्थ है. तो अगर जो इंसान स्टार्ट कर रहे हैं, मैं उनको सजेस्ट करूँगा, एक मैसेज भेजूँगा कि पहले आप एग्स और चिकन से स्टार्ट करो. अगर आप वेज हो तो टोफू है, दिस ब्रोकली, दिस सो मच दैट यू, आई थिंक लीगल एज फॉर माई माइंड इज 2023 दैट यू शुड एक्चुअली स्टार्ट टेकिंग प्रोटीन सप्लीमेंट्स. बट अब किसी को नेसेसिटी है कि ही हैज अ गोल कि उसको 22-23 तक एक स्टेज पे चढ़ना है, देन आई कॉन्ट टेल हिम, बट अ गुड ब्रांड विल टेक हिम द वे ही वॉन्ट्स टू बी. दैट्स इट. या थैंक यू. ओके, सो देर आर सो मेनी प्रोटीन्स, लाइक वी से इंडियन ब्रांड्स आ दे, फॉरेन ब्रांड्स आ दे. Let's concentrate on Indian brand. When we talk about Indian brand, there are so many, 75% to 80% are duplicates. Yes. So what we need to do, like at the young age, if there are college students who start doing gym, so they prefer Indian brands or foreign brands? See, देखो, Indian भी अच्छा है, foreign भी अच्छा है. मैंने आपको बोला कि पूछ के लो. Asking is the main thing. You have to ask your gym trainer, ask your father, ask somebody who is into this business. अब मेरे कजन को मॉडलिंग करनी थी, उसने मेरे को फोन किया. उसने अपने किसी को, अपने डैडी को नहीं पूछा, उसके डैडी कुछ इंजीनियर है. He will ask me, हाँ आसिम मुझे मॉडलिंग कैसे करनी है, आसिम मुझे सिक्स पैक कैसे बनाने हैं. तो he needs to ask somebody जिसके पास एक्सपीरियंस है. वो उसको बोलेगा अच्छा तेरे को भी प्रोटीन की जरूरत नहीं, तू अंडे और चिकन से काम चला ले, या तू वेज है तू टोफू खा ले, या तू ब्रोकली खा ले. तो आस्किंग इज समथिंग, इट्स द फर्स्ट स्टेप टू गेट इनटू दिस बिजनेस. कि पहले आप पूछो कि करना क्या है इसमें, होती कैसी चीज़ें हैं, यू नो. सो द लैक ऑफ एजुकेशन इज समथिंग वी आर फेसिंग इन द यूथ, बिकॉज दे आर लुकिंग एट समबडी हु इज ऑलरेडी इनटू दिस बिजनेस. 3-4 साल से वो बॉडी बना रहा है और उसको देख रहे हैं मुझे ऐसा बनना है, 1 महीने में 6 महीने में 1 महीने में. डजंट वर्क लाइक दैट. थैंक यू. Hi, Shadma this side from Home Bollywood. Well, my question will be from Bindu sir and Deepak ji. So the question is, when it comes to health and fitness, the young generation are more into gym. And you know, my personal experience is where I have heard two or three people who died because of overdoing the gym. So these days there are, you know, youth who believe that hum zyada gym karenge to, you know, hamari body utni zyada
ज़्यादा बिल्डअप होगी एंड वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा. वेल इन सच केस व्हाट डू यू वांट टू एडवाइज दैट पीपल? सी आई डोंट थिंक एनीबडी इज एवर डाइड ड्यू टू द जिम. लेकिन क्या होता है कि बॉडी में कुछ कॉम्प्लिकेशन हो, स्पेशली आजकल जो कोविड के टाइम में मास्क पहन के लोगों ने भागे हैं, बहुत जिम किया है मास्क पहन के, दैट इज डेंजरस अकॉर्डिंग टू मी. बिकॉज हाँ, रनिंग, कोई मास्क पहन के भाग रहा है और वो गिर गया तो इट्स गोइंग टू हैपन बिकॉज बॉडी को ऑक्सीजन चाहिए. लेकिन जिम का कोई टाइमिंग जो है, जैसे हमारे जैसे लोग जिम जाते हैं वो पौना घंटा, एक घंटा, सवा घंटे के अंदर आ जाते हैं. लेकिन इनके जैसे लोगों को के लिए वो बहुत कम टाइम है. मैं बच्चा था, तलवरकर सर हमें लेके जाते थे जू बीच, बोलते तीन तीन अंडे डालो टिफिन में, 5 बजे 6 बजे उठ के, और हम लोग वहाँ एक्सरसाइज करते थे, फिर वो हमें अंडे अंडे खिलाते थे. तो बेस बचपन से ही होता है, तुम्हें इसकी नॉलेज बचपन से आ जाती है. लेकिन आई डोंट थिंक एनीबडी इज एवर डाइड फ्रॉम डूइंग एक्सरसाइज. या बट इफ यू आर वेयरिंग अ मास्क एंड डूइंग एक्सरसाइज यू विल डाई. तो ये हैव टू बी लिटिल केयरफुल. ये यानी रूल तो बना देते हैं जो रूल बनाने वाले हैं, लेकिन बहुत चीज़ें हैं जो आपको सोचना पड़ता है. मुझे नहीं लगता कि जिम में कोई भी मरा होगा जिम की वजह से. आपको लगता है वो डेफिनेटली वी हैव सम अदर डिजीज. कोविड में भी आई थिंक मोस्टली वही लोग मरे हैं जिनको थोड़ी और कुछ अलग अलग चीज़ें की बीमारी थी. जो फिट थे आई डोंट थिंक सो उनको कुछ ज़्यादा फर्क पड़ा है. बट द पॉइंट इज के अगर आपकी बॉडी आपको बताती है, सिग्नल देती है हमेशा, थोड़ा भी आपको सिग्नल आए कि यू आर नॉट फीलिंग अप टू इट, यू आर नॉट रेडी दैट डे, रेस्ट, इमीडिएटली गो बैक होम. हेलो, डोंट पुश इट ईगो में आके कि भाई ये इसने 200 उठाया तो मैं तो 225 उठाऊंगा ये आज. तो वो सब नहीं करना, फिर बैक भी जाएगी. तो ये क्या लगता है भाई? मेरे ख्याल से ये आंसर सर अच्छे से दे पाएंगे. अगर कोई डिसीज है तो वो प्रॉपर फिजिशियन या प्रॉपर ट्रेनर से एडवाइस लेके ही वर्कआउट करना चाहिए. अगर आपका एक्सेस हार्ट रेट हो रहा है ड्यूरिंग वर्कआउट तो कुछ भी हो सकता है. काफी सारे हार्ट अटैक उसके वजह से ही हुए. So Asim, my second question will be with you. Yes, so we have seen you and Umar as well, both are into fitness so much. Right. आप लोग कुछ मिस हो जाए चलेगा, बट आपका वर्कआउट जो है वो मिस नहीं होना चाहिए. तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ, हु हैव इंस्पायर्ड, आप दोनों में से किसने किसको इंस्पायर्ड किया है रिगार्डिंग फिटनेस? माय डैड. माय डैड इज 64 राइट नाउ एंड ही स्टिल गोज टू द जिम. वो रोज जिम जाते हैं आज भी सुबह. एंड लिटरली माय डैड डजंट लुक लाइक 64, ही लुक्स 44. एंड आई एम टेलिंग यू, तो वो कंसिस्टेंसी उनकी, वो हमने अडेप्ट की, यू नो. एंड बीइंग इन दिस इंडस्ट्री, आपको फिट रहना है, आपको एक पर्टिकुलर शेप में दिखना है. एंड इट्स नॉट अ प्रेशर, दे टेल यू, इट्स अ पार्ट ऑफ बीइंग हियर. अगर आप वो कर सकते हो ठीक है, नहीं कर सकते हो कोई प्रेशर नहीं है. डोंट टेक फिटनेस एज अ प्रेशर. आई थिंक सर यहाँ प्रेशर ज़्यादा है फिटनेस को करने से पहले. तो इट इज़ नॉट अ प्रेशर, इट इज़ एंजॉय इट. एग्जैक्टली, जो मैं ब्राउन राइस या ब्रोकली वो खा रहा हूँ, आई लव टू ईट इट. मेरे को ये नहीं यार मैं क्या खा रहा हूँ, नहीं, मेरे को टास्क लगता है जब मैं कोई चीट मील खाता हूँ, यार नो आई डोंट लाइक टू ईट दिस. So it's answer to the question is ki I got the inspiration from my dad, but like I said ki enjoy what you doing. Thank you. Anyone else? Yeah. विलन तो मोस्टली आउट हो गए आजकल, हीरो ही विलन कर लेते हैं, याद रखना. तो द थिंग इज के पीपल हैव रियलाइज के हीरो का क्या मतलब है. समबडी यू लुक अप टू, ही हैज टू हैव समथिंग सुपर नेचुरल. तो बॉडी इज द मेन थिंग. जिसकी बॉडी है वो वैसे ही एक ऑटोमेटिक, आज सारे बच्चों का हीरो टाइगर श्रॉफ है. तो वो क्यों है आप कैलकुलेट कर लो कि क्यों है. Because they love his body, they love his dancing, gym, whatever. But the body is the main attraction. उसको भी मैंने देखा बचपन से ही शुरू हो गया था. जैसे ये पूछ रहा है, बचपन से ही टाइगर श्रॉफ बहुत मेहनत करता था, रोज आके हमारे को पूछता था कि भाई ये क्या वो क्या, हाँ तू क्या पूछ रहा है हमको. लेकिन he was so deadly, and that's why he's here. और तू जो दूसरा पूछ रहा था एक क्वेश्चन के भाई डुप्लीकेट, आई थिंक आजकल तो जितने भी ये सब स्पोर्ट्स के प्रोटीन आ गए हैं जो भी है उनमें कोई कुछ आता है.
QR कोड आता है तो वो कुछ भी डुप्लीकेट कुछ नहीं होता. हाँ, समथिंग लाइक दैट. या सर, अभी आप देखो सर, आपका ब्रांड है, अगर आपका कोई, अगर आपको कोई मॉडल चाहिए, यू डोंट वांट द मॉडल लुकिंग बैड, एंड बैड इन द सेंस कि यू वांट द मॉडल कि आप किसी पे टी शर्ट पहनाओ वो फिट हो. लाइक आई सेड कि मैंने बोला ना, ये चीज़ प्रेशर में नहीं होगी, जस्ट बीइंग फिट इज समथिंग, अ कॉम्प्लीमेंट, आपकी अपनी एक एनहेंस करता है आपकी इस बॉडी को, दैट्स इट. तो मॉडलिंग एक्टिंग रिक्वायर्स टू बी फिट. लाइक इफ डॉक्टरी इंजीनियर रिक्वायर्स 9 years, 10 years ऑफ स्टडी and then you become a doctor, to become a model you need to fit, that's it, bottom line, there's no other question ki aapko kyun fit rehna hai. Nahi, agar aap kisi bhi field mein aapko ek job karni hai ya fir aapko padhai karni hai to modeling mein ramp walk ke liye, commercial ke liye, you have to look good, your jaw needs to be nice, your abs, everything has to be proper, you know, so there you go, thank you. विंदु सर, मेरा क्वेश्चन आपसे है कि अभी भी इंडिया में कुछ पेरेंट्स हैं जो कि अपने बच्चे को जिम नहीं जाने देते हैं, बोलते कि अगर आप जिम जाएंगे आपकी बॉडी ख़राब हो जाएगी, अगर आपने छोड़ दिया तो आप डबल मोटे हो जाओगे, तो आपके उससे क्या कहना है? ये बिल्कुल, ये ऐसी चीज़ें जो हैं जो बहुत सालों से उल्टी पुलटी चीज़ें चलती जा रही हैं. लोग एक दूसरे को कुछ बोल देते हैं, तू ये करेगा तो मोटा हो जाएगा, छोड़ेगा तो, पर ऐसा कुछ नहीं होता. एक्चुअली तो खाना तो एब्सोल्यूटली सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है. हम हिंदुस्तानियों के खाने में जरा रोटियां, परौंठे, ये सब हैं, तो इसीलिए हम सबके पेट आने ही आने हैं. ये लोग जैसे सब नहीं हो सकते जिनके पेट नहीं आते, पर हमारे आने हैं. तो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि जिम जाना बहुत ही अच्छी बात है, और बच्चों को अगर आप जिम जाने से ही रोक रहे हो तो शायद आपने उस बच्चे को डॉक्टर ही बनाना है और कुछ नहीं है. तो पेरेंट्स का प्लान पहले से ही है. प्लीज डोंट थूसोफाई योर प्लान एंड योर एम्बिशंस ऑन योर चिल्ड्रन. उनका एक अलग फ्यूचर है, खुद लिखवा के लाए हैं उनने क्या करना है. पेरेंट्स का फर्ज बनता है कि बच्चों को उनकी ड्रीम फॉलो करने दें, ना कि अपनी ड्रीम उन पे थोपें. तो आई थिंक इफ ही वांट्स टू गो टू द जिम, प्लीज लेट हिम गो टू द जिम. असीम सर, आप क्या कहना चाहेंगे? उन पेरेंट्स को ये बोलना चाहिए दैट यू नो यू नीड टू सराउंड योरसेल्फ विद पीपल टू टेल यू गाइड नाइसली, गाइड करेक्ट. एवरीथिंग टुडे, एवरीथिंग इज अ वाइब, एक एनर्जी पे सब, गॉड खुद एक एनर्जी है, ठीक है, इट्स एवरीथिंग इज एन एनर्जी, ठीक है. तो जो उन पेरेंट्स के आगे पीछे लोग हैं वो उनको गलत गाइड करें. जैसे मैंने आपको बोला, सराउंड योरसेल्फ पीपल हु नो, नॉलेज है जिनको. हम इसलिए यहाँ सारे बैठे हैं कि हमें एक इस चीज़ में एक्सपीरियंस है, नॉलेज है जो हमें स्प्रेड करनी है, बिकॉज हम अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं. यू नो व्हाट आई मीन? सो देयर यू गो, थैंक यू. दीपक सर, आप क्या कहना चाहेंगे इस पे? मेरे ख्याल से आसिम ने जो पॉइंट कवर किया, जैसे कि जिसके पास एक्सपीरियंस है, जैसे इनके भाई को जब मॉडलिंग में जाना था तो उनके भाई ने इनको ही फ़ोन दे के पूछा कि मुझे ये इस फील्ड में जाना है, तो जिसके पास एक्सपीरियंस है जिस फील्ड का, अगर उससे ही नॉलेज लिया जाए तो सबसे बेस्ट है. जैसे मुझे जब ट्रेनिंग स्टार्ट करनी थी, मैंने कभी लाइफ में वेट लिफ्टिंग की नहीं, तो मैंने गूगल किया, लोगों से पूछा किसके पास जाऊँ, तो मेरे पास घूम घूम के एक ही नाम आ रहा था, मनीष अडविलकर, जो सबसे बेस्ट है. सो मैंने बोला जब मनीष अडविलकर ही ट्रेनिंग लेगा मेरी अब, सो मैंने इनको ढूंढ के निकाला, फ़ोन किए इनको बहुत सारे, जब इनके साथ बैठा तो इनने मुझे बहुत सारी चीज़ें पूछी, फिर मुझे एग्जैक्टली समझ में आया कि वेट बड़े बड़े उठा के बॉडी नहीं बनती है. राइट गाइडेंस जरूरी है, टाइम देना ज़रूरी है, अपना डाइट भी इंपॉर्टेंट है. और मैंने स्टार्ट किया, मुझे भी बहुत सारे फ्रेंड्स मिले थे, अरे तू इतना बड़े ट्रेनिंग में जा रहा है, तू कल छोड़ देगा तो बहुत मोटा हो जाएगा. मैं बोला यार थैंक यू सो मच. जैसे आसिम ने बोला कि जहाँ तक लिमिट में रखना है वहाँ तक ही लिमिट में, जो करना है वो हमको करना है. सो वही हिसाब से बस आपको राइट गाइडेंस चाहिए, सिंपल है. अभी भी कुछ लोग जिम जाते हैं, 2 घंटा जिम करते हैं, लेकिन वो कुछ डाइट भी फॉलो नहीं करते, वो बोलते हैं इसका जिम का कुछ असर भी नहीं हुआ, हमारा पैसा भी वेस्ट गया. नहीं, ऐसे ऐसे लोगों को प्लीज कांटेक्ट करो मनीष अडविलकर सर के पास और ऐसे लोगों को बोलो कि आसिम जी को देखे. बॉडी जो है वो जिम में बनती नहीं, 90% आपके किचन में ही बनती है, आप जो खा रहे हैं वही आपको हेल्प करेगा. आई थिंक इट्स 100% वर्कआउट एंड 100% डाइट. यू नो, मैं ये 70-30 में नहीं जाऊँगा, मैं 100% डाइट और 100% वर्कआउट. एंड ये जो लोग हैं इनको इतनी जल्दी है लाइफ में,
इनको बहुत जल्दी है, सो इनको बोलो जल्दी, ये एक ना टाइम टेबल पे आते हैं कि यार 20 दिन में सिक्स पैक, 20 दिन में ट्राइसेप, तो ऐसे नहीं चलता है. मतलब आज भी मैं सर, इफ आई करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि जो बंदा स्टेज पे चढ़ता है वो भी उस टाइम सोचता है यार मेरी ना ये डेफिनेशन रह गई, वो तब भी सेटिस्फाई नहीं होता है. तो बॉडी इज समथिंग यू विल बी नेवर सेटिस्फाइड, इट ऑलवेज ग्रोइंग ग्रोइंग ग्रोइंग. सर को इतना एक्सपीरियंस हो गया बट ही स्टिल सिटिंग एंड गाइडिंग, ही डजंट हैव टू बी हियर, बट वो आपको एक गाइडेंस दे रहे हैं कि भाई ये चीज है, दिस इज द असलियत. ठीक है, मैं आपको सच बताऊं तो जितने भी जिम है पूरे हिंदुस्तान में, वो सबका अगर आप स्टैटिस्टिक्स देखोगे तो जिम ज्वाइन किया सपोज 1000 आदमी ने, वो 1000 आदमी 3-4 महीने तक तो रोज गए, और उसके बाद उसमें से 70% जिम जाना बंद कर देते हैं. तो ये आपको समझाता हूं मैं कि जब आप स्टार्ट करते हो एक्सरसाइज करना तो बहुत फास्ट आपकी बॉडी ट्रांसफॉर्म होती है, और उसके बाद रुक जाती है, और वो रुक जाती है, और वो रुक जाती है, और वो रुक जाती है. तो आपको लगता है ये क्यों मेरी और नहीं बढ़ रही, और आप जिम छोड़ देते हो. पर अगर आपने उसको थोड़ा और धक्का मारा होता तो वो सोने के जैसे, हीरे के जैसे निखरना स्टार्ट होती. तो दिस इज अ प्रॉब्लम इन इंडिया, लोगों को लगता है बस अब और नहीं बन रही मेरी बॉडी और छोड़ देते हैं. तो वो जो नहीं छोड़ के आपने 2-4-6 महीने और लगा दिए तब आपकी बॉडी बनना स्टार्ट होगी. इट्स नॉट सम मैजिक, इट इज हार्ड वर्क. यू हैव टू अंडरस्टैंड कि भाई फिटनेस तो एक अलग ही चीज है. तो मैं बिलीव करता हूं कि जे वो सेलिब्रिटीज एक्सरसाइज नहीं कर रहे होते और फिटनेस नहीं कर रहे तो शायद उससे पहले चले जाते हैं. तो यू हैव टू अंडरस्टैंड फिटनेस और एक्सरसाइज करने से कोई जाता नहीं है. यू हैव टू अंडरस्टैंड कुछ ना कुछ उनकी बॉडी में रॉन्ग है, कुछ ना कुछ वो ले रहे होंगे जो सप्लीमेंट्स या कोई ड्रग विच इज नॉट गुड फॉर द बॉडी. तो यू हैव टू अंडरस्टैंड ये बहुत ही साइंटिफिक काम है. तो इसमें आप किसी के बगैर, एक्सपर्ट के बगैर कुछ भी ट्राई कर लोगे, कोई भी बोलेगा भाई ये तो घोड़े का इंजेक्शन है तो इसको फिट कर देगा, ऐसे काम नहीं चलेंगे. तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल. ये इंडस्ट्री में गुड भी है और बैड भी है. तो लोग पैसे बनाने के लिए कुछ बैड भी तुमको सप्लाई कर देते हैं. तो प्लीज स्टे अवे फ्रॉम दैट, स्टे अवे फ्रॉम एनीथिंग, जस्ट डू हार्ड वर्क एंड टेक गुड एडवाइस फ्रॉम द राइट काइंड ऑफ पीपल. आपको समझना पड़ेगा ड्रग्स कोई भी जो लेगा वो बुरी है. और ये मैं ड्रग कर रहा था, ये तो जो मैं बात करता वो तो स्पोर्ट्स की ड्रग है, दूसरी ड्रग तो जहर है. तो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि वो तो आपको ऊपर ही पहुंचाएगी. तो अगर आप यानी यूथ जो लगता है कि भाई ड्रग लेना आजकल फैशन है, स्टाइल है, तो वो ठीक है, लेकिन फिर आप ये मत बोलना कि मैं 40 पे क्यों मर गया. ये भी याद रखना बात, 40-50 पे लुढ़क जाओगे. तो प्लीज बी केयरफुल, स्टे अवे फ्रॉम ड्रग्स, दैट इज अ डेफिनेट मैसेज. एंड स्पोर्ट्स ड्रग्स ऑल्सो डोंट इवन ट्राई टू टेक देम, जस्ट ऑन योर ओन. जो भी है एक एक आई थिंक कोई भी जो भी होता है, कोई इंजेक्शन होते हैं, जो भी होता है, अगर आपने वो प्रोफेशनल जा रहे हो, बॉडी बिल्डिंग करनी है, कॉम्पिटिशन जीतना है, तो समझ में आता है. घर पर बैठ के आपने खाली एक्सरसाइज करके अपनी बॉडी बनानी है तो प्लीज डोंट टेक एनीथिंग. या इनसे पूछ के जो भी लेना है, जिम वालों से, एक्सपर्ट से पूछ के लो प्लीज. हमने कभी कुछ लिया नहीं क्योंकि हमारे टाइम पे था नहीं. जी हमारे टाइम पे ये सब होता तो मैं भी बैठ के फुल एक एक चीज करके, हमारा भी ज्यादा ज्यादा पैक आते. अभी हमारे सिर्फ 2 पैक है. सर आई विल कीप इट वेरी शॉर्ट एंड सिंपल कि मौत जो है वो खुदा के हाथ में है फर्स्टली, ठीक है. और जो जैसे मैं बोल रहा हूँ कि गाइडेंस बहुत जरूरी है. आप खुद सेल्फ मेडिकेशन इज रियली रॉन्ग, ठीक है. और जैसे आप बोल रहे हो कि लोगों के साथ ये हो रहा है, वो हो रहा है, लोग अपने आप को एक कम स्पेस में फील करते हैं कि अगर जिम में 10 लोगों की बहुत अच्छी बॉडी और 11 में लड़की की नहीं है तो उसको लगेगा यार, उसको वो वाइब ऐसी होगी यार मुझे ना बॉडी में कुछ डालना पड़ेगा, आई नीड टू लुक लाइक दैट. तो स्टॉप डूइंग दैट, बिकॉज उस बंदे की बॉडी अपनी मेहनत पे है और आपको पता नहीं वो कितनी कंसिस्टेंसी और कितनी एक डिसिप्लिन से चल रहा है. तो वर्ड फिटनेस में एक डिसिप्लिन बहुत बड़ा वर्ड है, बिकॉज यू हैव टू डू द सेम थिंग एवरी डे फॉर years. मतलब मैं आई एम अ बिग फैन ऑफ जे कटलर, रोनी कोलमैन. अबी रोनी कोलमैन हैज सफर थ्रू अ बैक इंजरी जहाँ उनकी बैक टूट चुकी है, बट वो स्ट्रेचर पे अभी भी जिम जाते हैं एंड ही हैज द सेम रूटीन. जे कटलर हैज द सेम रूटीन सिंस 20 years. एम आई राइट सर?
सो एग्जैक्टली डेक्सटर जैक्सन, तो मैं इन लोगों को देखे हैं कि वो उनकी बॉडी से मैं इंस्पायर हुआ, बट उनकी मैं रूटीन से बहुत इंस्पायर हुआ कि वो सेम चीज कर रहे हैं, वो खाना अपना बना रहे हैं, वो जिम जा रहे हैं, यू नो व्हाट आई मीन, खुद जा रहे हैं, दे नो ड्राइवर्स, दे ही इवन इफ ही हैज द बेस्ट कार, वो खुद कर रहे हैं. तो मुझे अभी अपनी चीजें खुद करना पसंद है बट गाइडेंस के अंडर. अभी भी मेरे पास ट्रेनर है, आई हैव अ ट्रेनर, यू नो व्हाट आई मीन, मुझे जरूरत नहीं है बट मुझे है कि क्या पता मैं कुछ गलत कर दूं तो मुझे पूछना है. यू नो अभी मैं सर से बैक स्टेज हम बात कर रहे थे कि आई वॉन्ट टू डू दिस एंड लाइक ओके लेट्स वर्कआउट. तो अभी भी मेरे पास आई एम 29, मेरे को 12 साल का एक्सपीरियंस है जिम की लाइफ में. मैं आई स्टार्टेड एट 17, यू नो. तो सिर्फ पूछ पूछ के आगे बढ़े हम, दैट्स द थिंग, यू हैव टू आस्क. देयर यू गो, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. अभी तो हम लोग जैसे कि क्रिकेट के इवेंट्स काफ़ी है हमारे, G20 कनाडा का हम लोग ड्राफ्ट करते हैं, G20 कनाडा है, फिर सुबो सुपर सोनिक्स मुंबई T20 लीग है. सो ऐसे काफ़ी इवेंट्स हैं हमारे. फिर अभी मेरे लिए तो फोकस सिर्फ परेल श्री है, और नेक्स्ट जो प्लेटफॉर्म पे मैं बैठा हूँ उसके लिए मैं सिर्फ, मेरे दिमाग में यही चल रहा है कि अक्टूबर नवंबर में कैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और उसमें आसिम से क्या सवाल आएंगे और विंदु जी से क्या सवाल आएंगे, मैं उसकी प्लानिंग में बैठ गया हूँ अभी. सो मेरे लिए फोकस अभी फिलहाल परेल श्री है, मास ही है. Thank you. Thank you so much, all the media persons. Thank you so much for all the panelists, those who are here. Give it up for them. Come on, everyone. Thank you. You know, what exactly can be drawn from the kind of advices these people have given is that, you know, there has been an incident in my life, sir. Mere life mein incident hua tha. 4 saal pehle, I started gymming. First time, maine socha ki mujhe gym karna chahiye, because in this profession also we need it. So I went to the gym and there was this guy who didn't see me before. तो उन्होंने मुझसे पूछा पहले आए हो, तो मुझे लगा पहले आए हो का मतलब कि पहले इस जिम में आए हो क्या, रजिस्ट्रेशन वगैरह करवा चुका है कि नहीं, और मैंने उनको कह दिया हाँ आया हूँ. तो उनको लगा कि मैंने पहले जिम किया हुआ है, और उन्होंने मुझे पहले दिन ही 2-3 चीज़ें करवा दी बस. उसके बाद से मैं आज तक जिम नहीं जा पाया. सो इसका रीज़न, मतलब मैंने ये इंसिडेंट इसलिए बताया बिकॉज जो इन्होंने कहा है कि गाइडेंस बहुत ज़रूरी है, करेक्ट पर्सन बहुत ज़रूरी है. आसिम सर एंड विंदु सर, आई हैव जस्ट अ स्मॉल रिक्वेस्ट टू बोथ ऑफ यू कि हमारा जो मास परेल श्री 2020 जो होने वाला है, पार्टिसिपेंट्स बहुत सारे होने वाले हैं, बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स आने वाले हैं अपना टैलेंट शोकेस करने के लिए. सो आई जस्ट वांट यू बोथ टू प्लीज गिव योर बेस्ट विशेस टू देम इन योर वे. टेकिंग द माइक, या एनीथिंग यू वांट टू से, एनी मंत्रा और एनीथिंग. या गाइस, जस्ट फर्स्टली पेन इज गेन, रिमेंबर ब्रो. इन फिटनेस अगर आप जिम जा रहे हो आपको मसल में पेन नहीं हो रहा, इट मींस यू आर नॉट ग्रोइंग एट ऑल. सो ट्रस्ट मी, आफ्टर द जो भी मेरी जिम की लाइफ रह चुकी है अभी तक, मुझे स्टिल, मैं कभी जब ज़्यादा वर्कआउट करता हूँ तो स्टिल मेरे को पेन होता है. सो पेन इज गेन. एंड कमिंग टू द परेल श्री, जो सारे कंटेस्टेंट हैं, आई वांट टू कंग्रेचुलेट यू गाइस बिकॉज यू हैव ऑलरेडी वन फॉर मी एंड फॉर एवरीबॉडी, बिकॉज ये जो स्टेज तक पहुँचना ही एक अपने आप में कामयाबी है. सो आई विश यू ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू गाइस, थैंक यू. परेल श्री 2022 में जितने भी लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको हम सबकी तरफ से बेस्ट ऑफ लक. ये इवेंट टेलीवाइज होने वाला है, टेलीवाइज, तो टीवी में भी देखने को मिलेगा, तो हम सब घर बैठ के भी देख सकते हैं इसे. एंड दैट इज ऑसम, वेल डन टू द टीवी चैनल विच इज गोइंग टू स्पॉन्सर एंड गेट दिस ऑन बोर्ड. होप लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ एड्स कम इन, बिकॉज बॉडी है तो ही हेल्थ है, तो ही सब कुछ है, इसके बगैर कुछ नहीं है. वेल डन. Thank you so much all the panelists, Manish sir, Deepak sir, Asim sir, Vindu sir, and Ajay sir. A small photo. As we close the house for questions, I would once again like to. क्यों उसे जा रही हो, तू ही आगे गया, मैं पीछे जा रहा हूं. अरे रुको, आ गया भाई, अरे भाई गिर गया, लाइट काट दिया तुम लोग, लाइट काट दिया. अगर
भाई आसिफ की भी बॉडी ऐसी है, इसको भी डाल दो ऐसी है भाई, तभी मैंने हो जाए एक बॉल पे वेट करते थे तो शर्ट निकालेगा। समीर या लोकर देखो आपको समझना पड़ेगा बॉडी बिल्डिंग मत उसको बोलो, बॉडी को मैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ, उससे इंपॉर्टेंट कुछ नहीं। हेल्थ इज वेल्थ और आपकी बॉडी ही सबसे महंगी कीमती चीज है जो आप कभी जिंदगी में ओन करोगे, कुछ उसके सामने नहीं है। क्योंकि अगर आपकी हेल्थ नहीं है तो सारा दुनिया का पैसा धरा का धरा रह जाएगा, कुछ मज़ा नहीं आएगा। तो वेरी इंपॉर्टेंट कि अपनी बॉडी का ख्याल रखो, उसको मतलब उसे निखारो, उसे और सुंदर बनाओ जितना हो सके। अगर आपको दिख रहा है कि आपका आपकी हाइट नहीं बढ़ने वाली तो आप ये जल्दी इसके बारे में सोच लो, 11-12 की उम्र में पुलअप करना स्टार्ट कर दो, 2-3 इंच एक्स्ट्रा बढ़ जाओगे आप, स्विमिंग कर लो, साइकिलिंग कर लो। तो ये सब चीज़ें इंडिया के लोगों को सिखानी बहुत ज़रूरी है, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं राइट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। तो आई एम श्योर के लोगों को अब समझ में आते जा रहा है सोशल मीडिया के थ्रू, हम भी इंस्टाग्राम पर कुछ ना कुछ ऐसा लोगों को सिखाते रहते हैं। तो बाकी ये सब रियल बॉडी बिल्डर हैं तो दे ऑल्सो फैंटास्टिक। हमें तो हमारे फादर ने गाइड किया है, तलवारकर अंकल होते थे जब मैं जिम जाता था, उनके जिम जाता था तो उनने भी गाइड किया है, उनकी ट्रेनर्स ने गाइड किया है। लेकिन मेरे फादर ने जो गाइड किया था वो सबसे बेस्ट था, क्योंकि मैं उनके घर में पैदा हुआ। तो हमारे जब आप स्टार्ट करते हो यंग एज में, 8 स्टैंडर्ड के आसपास आपको स्टार्ट करना चाहिए एक्सरसाइज, लड़कों को लड़कियों को, और आपको स्टार्ट करना चाहिए फ्री हैंड्स। सीधा जिम नहीं जाना, कभी मत जाना सीधा जिम, पहले फ्री हैंड करना। और जब जिम भी अगर आप ज्वाइन करोगे तो जिम में भी पहले फ्री हैंड ज़्यादा करना, तो वो बॉडी ज़िंदगी भर रहेगी और जाएगी नहीं। दूसरी बॉडी अगर आप जिम की बनाओगे डायरेक्ट तो बहुत फास्ट चले जाएगी, जैसे आपने जिम छोड़ा बॉडी गई तो आपको दुख होगा, लेकिन अगर आपने फ्री हैंड कर लिया तो वो बॉडी ज़िंदगी भर नहीं जाएगी। सो सर, एज यू केम विद अ बैकग्राउंड, जो बचपन से आपको जिम के लिए इंस्पायर किया, आपके डैड इंस्पायर किया, हु हैज बीन अराउंड द दिस इंडस्ट्री, सो वाज इट डिफिकल्ट फॉर यू एट दिस यंग एज और इट वाज अ चैलेंजिंग? नो, इट इज सो मच फन, इट इज़ सो मच फन। जब आप एक्सरसाइज करते हो और स्टार्ट करते हो और जब आपकी बॉडी ट्रांसफॉर्म होने लगती है तो आपको लगता है कि आपने बहुत बड़ी चीज़ अचीव कर ली। तो मैं पतला सा हड्डियों का ढांचा और जब मैं थोड़े से डंड मारते मारते जब वो बॉडी निखरने लगती थी, आपको बताऊँ मैं 8 स्टैंडर्ड तक एवरी टाइम स्कूल में रोता था, बच्चे लोग मेरे को बुली करते थे और मुझे लगता था यार ये क्या है, क्योंकि लोग बोलते धारा सिंह बेटा रो, और मुझे बहुत रोना आता था। तो मैं डैड को आगे रोता रहता था कि ये क्या है क्या क्या है। उन्होंने कहा 8th के बाद, जब तक मैं 10th पहुंचा मैं सबसे स्ट्रांग लड़का था पूरे स्कूल में। जब मैं 11th स्टैंडर्ड में मिठीबाई कॉलेज गया तो पूरे कॉलेज में 5 साल आगे के भी बच्चों से स्ट्रांग थे। तो ये होती है एक्सरसाइज और ये होता है मज़ा उसका। तो थोड़ा सा गुंडागिरी की हमने, वो गलत है,
वो नहीं करना चाहिए, जिसके पास ताकत आ जाए उसको बिल्कुल दूसरे को नहीं मारना चाहिए, कभी नहीं। सर गुंडागर्दी में कभी किसी को मारा है? बहुत मारा है, बहुत मारा है, बहुत लोगों को मारा है, बहुत गलत किया है काम, लेकिन वो नहीं करना चाहिए था, अब रियलाइज होता है। गर्लफ्रेंड के लिए मारा क्या? नहीं, कभी किसी ने कोई लड़की को छेड़ दिया तो उसको मारा, कभी कुछ उसको मारा, तो काफी तलवारें निकली हैं हमारे टाइम पे, वो टाइम पे चलता था, आजकल सोशल मीडिया कुछ नहीं हो सकता, एक ही दिन में पूरा इंडिया को बदल जाएगा। सर एंडमोल की बात करो तो एक नया शो आया लॉकअप जिसमें आपके अच्छे दोस्त भी गए, क्या कुछ कहना चाहोगे उस शो के? नहीं, बहुत अच्छा है, आपको समझना पड़ेगा काम सबका चलते रहना चाहिए, और ये शो कुछ अलग ही है, एमएक्स प्लेयर बहुत बढ़िया है, आश्रम उस पर आता है, बहुत सुपर शोज आते हैं, तो इट्स वंडरफुल एंड आई एम वेरी हैप्पी। मैं पक्का जाऊंगा जेलर बनने। ओह शी इज वंडरफुल, शी इज वंडरफुल, शी डूइंग अ गुड जॉब। तो कंगना मतलब कुछ भी बोलती है तो वैसे ही वो न्यूज़ बन जाती है और मज़ा आता है, चाहे वो सीधा बोले चाहे उल्टा बोले, तो जो भी कंगना। बिग बॉस और लॉकअप में डिफरेंस है कि बिग बॉस में आपको कोई भी इंसान की शक्ल नहीं दिखती, लॉकअप में आपको एटलीस्ट वो जेल वेल में खड़े हुए गार्ड तो दिखते हैं। ठीक है।